नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे रेस्पिटिक एलएस जूनियर के बारे में। रेस्पिटिक एलएस जूनियर सिरप का इस्तेमाल मेनली आपका कफ सिरप के रूप में किया जाता है, यानी कि इसमें जो कंपोजिशन होता है वो आपका एम्ब्रोक्सोल लिवोसल्ब्यूटामोल और ग्वानिफेंशिन होता है, जिसका इस्तेमाल आपका छोटे बच्चों में खांसी के लिए किया जाता है। यानी कि यदि छोटे बच्चों को आपकी बलगम वाली खांसी हो रही है या सूखी खांसी हो रही है या घरघराहट वाली खांसी हो रही है तो वह इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।